नमस्कार दोस्तों, जीके सॉल्यूशंस में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं जीके का टेस्ट या जीके की एक क्विज जो कि रेलवे ग्रुप डी, आर्मी जीडी, यूपी पुलिस, एसएससी, सीएचएसएल या अन्य किसी भी सरकारी एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। इस क्विज के द्वारा या इस टेस्ट के द्वारा आप अपनी तैयारी का अंदाजा अच्छी तरह से लगा सकते हैं कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। इसके लिए आपको क्या करना है कि एक कॉपी लेना है और एक पेन लेना है और हमारे साथ साथ अपने आंसर का नंबर टिक करते जाना है और वीडियो के अंत में कमेंट बॉक्स में बताना है कि आपने 35 में से आपने कितने क्वेश्चन के आंसर आपके सही थे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले जो फ्रेंड्स हमारे साथ नए जुड़े हैं या जिन्होंने हमारे चैनल जीके सॉल्यूशंस को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बेल आइकन अर्थात घंटी को भी क्लिक कर दें जिससे कि आपको हमारी रेगुलर नोटिफिकेशन मिलती रहे और हम आपको इस तरह के वीडियो निरंतर देते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर 1, फायान जो कि एक चीनी यात्री था किसके शासनकाल में भारत आया? ऑप्शन है अशोक, चंद्रगुप्त द्वितीय, हर्ष और कनिष्क। तो फायान जो कि एक चीनी यात्री था वो आया था चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आया था। फायान चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आया। प्रश्न नंबर 2, राजा राम मोहन राय किसके संस्थापक थे? आर्य समाज, ब्रह्म समाज, प्रार्थना समाज और रामकृष्ण मिशन। तो राजा राम मोहन राय ने स्थापना की थी ब्रह्म समाज की। ब्रह्म समाज के संस्थापक थे। तीसरा प्रश्न है, मुगल सम्राट जहांगीर ने खालिस्तान तक शासन किया 1556 ईस्वी से 1605 ईस्वी तक, 1605 ईस्वी से 1627 ईस्वी तक, 1628 ईस्वी से 1658 ईस्वी तक और अंतिम है 1658 ईस्वी से 1707 ईस्वी तक। तो मुगल सम्राट जहांगीर जो कि अकबर का पुत्र था ने शासन किया था 1605 ईस्वी से 1627 ईस्वी तक। 1605 से 1627 तक जहांगीर का शासनकाल रहा। अब प्रश्न नंबर 4, कोमा के आकार का बैक्टीरिया किस श्रेणी में आता है? कॉकस, विब्रियो, स्पाइरिलम, बैसिलस। तो कोमा के आकार के जो बैक्टीरिया होते हैं वो विब्रियो की श्रेणी में आते हैं। विब्रियो की श्रेणी में आते हैं। अब है प्रश्न नंबर 5, बांग्लादेश में गंगा को किस नाम से जाना जाता है? पद्मा, भागीरथी, रूपनारायण और नुब्रा। तो बांग्लादेश में गंगा को पद्मा के नाम से जाना जाता है। दोस्तों ये जितने भी प्रश्न हैं सभी रेलवे में पूछे गए हैं और पूछे गए प्रश्न अक्सर रिपीट होते हैं। तो आप इस टेस्ट को जरा सीरियसली लें क्योंकि सभी पूछे गए प्रश्न हैं। प्रश्न नंबर 6, विश्व के प्रमुख प्राकृतिक क्षेत्र किसके आधार पर निरूपित किए गए हैं? अक्षांश, तापमान, वर्षा और वनस्पति, उनटांश, भूमध्य रेखा से दूरी। तो विश्व के प्रमुख प्राकृतिक क्षेत्र तापमान, वर्षा और वनस्पति के आधार पर निरूपित किए गए हैं। तापमान, वर्षा और वनस्पति के आधार पर ये प्राकृतिक क्षेत्र निरूपित किए गए हैं। अब है माउंट एवरेस्ट कहाँ पर है? भारत, चीन, नेपाल, भूटान। तो माउंट एवरेस्ट नेपाल में है। कहाँ पर है? नेपाल में। मोहिनी अट्टम कहाँ का नृत्य है? कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरल। तो मोहिनी अट्टम केरल का एक लोक नृत्य है। केरल। अब प्रश्न नंबर 9, कादम्बरी के लेखक कौन हैं? कालिदास, सूरदास, बाणभट्ट, तुलसीदास। तो कादम्बरी लिखी है बाणभट्ट के द्वारा। कादम्बरी के लेखक हैं बाणभट्ट। प्रश्न नंबर 10, निम्नलिखित में से किस उत्पाद में भारत को सबसे अधिक मुद्रा प्राप्त होती है? जूट, आयरन और स्टील, चाय और चीनी। तो यहाँ जो ऑप्शन दिए हैं इनमें से सबसे अधिक चाय से भारत को विदेशी मुद्रा प्राप्त होती है। यानी हमारे यहाँ से चाय का निर्यात काफी अधिक होता है। अब प्रश्न नंबर 11, भारत की पहली विद्युत रेल जिसका नाम था डेक्कन क्वीन किन के बीच चलाई गई थी? मुंबई और सूरत स्टेशन के बीच, हावड़ा और दिल्ली, कल्याण और पुणे, नई दिल्ली और चेन्नई। तो भारत की पहली विद्युत रेल
जो जिसका नाम था डेक्कन क्वीन, जो कल्याण और पुणे के बीच में चलाई गई थी, कल्याण और पुणे। अब है नोबेल पुरस्कार जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? इंदिरा गांधी, मदर टेरेसा, सरोजिनी नायडू और विजयलक्ष्मी पंडित। तो नोबेल पुरस्कार जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला थी मदर टेरेसा। इनको सबसे पहले महिलाओं में सबसे पहले नोबेल पुरस्कार मदर टेरेसा को मिला था और पुरुषों में मिला था रविंद्रनाथ टैगोर को। अब अगला प्रश्न है, सांची में किसकी कला और मूर्ति कला की प्रस्तुति है? तो सांची जो स्तूप है उसमें किस धर्म की कला और मूर्ति कला की प्रस्तुति है? तो जैन, बौद्ध, मुस्लिम, ईसाई। तो यहाँ पर बौद्धों की मूर्तियों की प्रस्तुति है, बौद्ध धर्म से संबंधित है सांची स्तूप। प्रश्न नंबर 14, महाभियोग की प्रक्रिया के बाद सुप्रीम कोर्ट के जज को हटाने की आज्ञा कौन देता है? तो महाभियोग की प्रक्रिया होती है संसद में। संसद सदस्य अपने बहुमत के द्वारा किसी भी जज को हटा सकते हैं। तो इसकी बाद में परमिशन कौन देता है? राष्ट्रपति, भारत के मुख्य न्यायाधीश, प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष। तो महाभियोग की प्रक्रिया के बाद सुप्रीम कोर्ट के जज को हटाने की आज्ञा राष्ट्रपति के द्वारा दी जाती है, राष्ट्रपति। अब है, दो वस्तुओं के बीच घर्षण का कारण है परस्पर आकर्षण, परस्पर विकर्षण, दोनों के बीच कुछ एडेसिव फोर्स और उनके पृष्ठों पर अनियमितता। तो दो वस्तुओं के बीच में जो घर्षण लगता है उसका कारण होता है दोनों के बीच कुछ एडेसिव फोर्स, यानी दोनों के बीच में कुछ फोर्स होता है, उसके कारण घर्षण होता है। उत्तरीय रेलवे का क्षेत्रीय मुख्यालय कहाँ है? अंबाला, नई दिल्ली, लखनऊ, जयपुर। तो उत्तरी रेलवे का मुख्यालय है, क्षेत्रीय मुख्यालय नई दिल्ली में। यूपीएससी का पूर्ण रूप क्या है? यूनिट पब्लिक सर्विस कमीशन, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, यूनियन पब्लिक सर्वेंट कमीशन, यूनियन प्योर सर्विस कमीशन। तो यूपीएससी का पूर्ण रूप होता है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, यूपीएससी। प्रश्न नंबर 18, निम्नलिखित में से कोयले की किस किस्म में कार्बन का प्रतिशत सबसे कम है? तो पीट में कार्बन का प्रतिशत सबसे कम होता है। पीट में 30 से 35% के मध्य कार्बन का अंश होता है। अगला है, अभिनव भारत के नाम से गुप्त क्रांतिकारी सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो अभिनव भारत नाम की जो संस्था थी, जो कि एक क्रांतिकारी संस्था थी, उसकी स्थापना की थी वीडी सावरकर ने, जिनको अंग्रेजों ने काले पानी की सजा दी थी। अब है, हिमालय से निकलने वाली नदियों की क्या विशेषताएं हैं? तो जिन नदियों का उद्गम हिमालय से होता है उनमें उनकी खास विशेषता क्या है कि उनमें 12 मास जल रहता है, 12 महीने जल रहता है। अब है, पंचायती राज्य की लघुत्तम इकाई क्या है? पंचायती राज्य की सबसे छोटी इकाई होती है ग्राम सभा। प्रश्न नंबर 22, पृथ्वी पर 180 डिग्री मेरिडियन के नजदीक से अनुसरण करने वाली काल्पनिक रेखा कहलाती है। तो पृथ्वी पर 180 डिग्री मेरिडियन के नजदीक से अनुसरण करने वाली काल्पनिक रेखा इंटरनेशनल डेट लाइन कहलाती है। ऑप्शन ए, इंटरनेशनल डेट लाइन। अब है, किन नीतियों के अंतर्गत भारत में झांसी राज्य को ब्रिटिश साम्राज्य का भाग बना लिया गया? तो अंग्रेजों की किस नीति के तहत झांसी को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया था? तो वो नीति थी राज्य अपहरण नीति, डलहौजी की राज्य अपहरण नीति के द्वारा झांसी को ब्रिटिश साम्राज्य का अंग बना लिया गया था, राज्य अपहरण नीति, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। प्रश्न नंबर 24, साइना नेहवाल का नाम किस खेल से जुड़ा है? तो साइना नेहवाल एक बैडमिंटन खिलाड़ी हैं, बैडमिंटन। लोदी वंश का अंतिम सुल्तान कौन था? तो लोदी वंश का अंतिम सुल्तान था इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी को ही हराकर बाबर ने भारत में मुगल वंश की नींव डाली थी और इब्राहिम लोदी सिकंदर लोदी का भाई था। प्रश्न नंबर 26, किस सदन के सदस्यों के बहुमत से पारित अविश्वास प्रस्ताव के पश्चात मंत्रिपरिषद को त्यागपत्र देना पड़ता है? तो लोकसभा में यदि सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाता है तो मंत्रिपरिषद को त्यागपत्र देना पड़ा था।
लोकसभा। एक बार अटल बिहारी वाजपेयी को अविश्वास प्रस्ताव लोकसभा में पारित होने पर इस्तीफा देना पड़ा था। क्षार लाल लिटमस को खालिस्तान रंग में बदल देता है, तो क्षार लाल लिटमस को कैसे रंग में बदल देता है? नीले रंग में। हॉर्टी पास्टोरल फार्मिंग का क्या तात्पर्य है? ऑप्शन आप देख लें। हॉर्टी पास्टोरल फार्मिंग अर्थात इसका अर्थ यह है कि फलों के बगीचे में चारा, पशु चारा वाली फसलें भी उगाना, यानी फलों का जो बगीचा होता है उनके बीच बीच में जो जगह होती है उसमें पशु चारा उगाना। तो इसका आंसर हो गया फल के पेड़ और पशु चारा साथ साथ उगाना। ये हो गया हॉर्टी पास्टोरल फार्मिंग। वेस्टर्न नेवल कमांड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? वेस्टर्न नेवल कमांड का जो मुख्यालय है वो मुंबई में स्थित है, बंबई में स्थित है। अब है उपनिषद क्या हैं? ऑप्शन आप देख लें। तो उपनिषद हिंदू दर्शन के स्रोत हैं, हिंदू दर्शन के स्रोत। अब है अर्जेंटीना की राजधानी क्या है? तो अर्जेंटीना की राजधानी का नाम है ब्यूनस आयर्स, ब्यूनस आयर्स। सती प्रथा को कब समाप्त किया गया? 1829 ईस्वी में, 1828 में, 1830 में, 1827 में। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो सती प्रथा को समाप्त किया गया था 1829 ईस्वी में, और ये किसके प्रयास से समाप्त हुआ था? राजा राममोहन राय के प्रयास से। यहाँ एक प्राचीन भारतीय विश्वविद्यालय के भग्नावशेष हैं, नालंदा, तक्षशिला, उज्जैन, और इनमें से कोई नहीं। तो तक्षशिला में एक प्राचीन भारतीय विश्वविद्यालय के भग्नावशेष यानी उसके अवशेष हैं, विश्वविद्यालय के अवशेष हैं आज भी तक्षशिला में। यूनाइटेड किंगडम की मुद्रा क्या है? यूरो, डॉलर, पाउंड, रूबल। तो यूनाइटेड किंगडम अर्थात यूके की जो मुद्रा है उसका नाम है पाउंड। और अंतिम प्रश्न, बाउल कहाँ का लोक गीत है? उड़ीसा, उत्तराखंड, पश्चिम बंगाल, झारखंड। तो बाउल पश्चिम बंगाल का लोकगीत है। दोस्तों, यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो कम से कम एक लाइक अवश्य कर दें। साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स के बीच में अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर कर दें, जिससे कि उनको भी इसका कुछ लाभ मिल सके। और आपने 35 में से कितने क्वेश्चन के आंसर आपके ठीक थे वो हमें कमेंट के द्वारा अवश्य बताएं, और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लें।